दोस्तों आखिर ऐसा क्या हुआ जो ये जिराफ और हाथी पिछले 2 घंटों से पागलों की तरह लड़ रहे हैं? कारण जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। दरअसल दोस्तों इस जिराफ को एक सूखे रेगिस्तान के बीच एक पानी का बोतल दिखता है। वो बोतल को उठाने ही वाला होता है, लेकिन तभी अचानक एक हाथी आ जाता है और उस बोतल को उठा लेता है। इतने में ही दोनों के बीच एक घमासान युद्ध छिड़ जाता है। कभी जिराफ बोतल को लपकना चाहता तो कभी हाथी उसे कैच करना चाहता। दोनों की लड़ाई बढ़ती चली जाती है और अंत में आप देखिए दोनों उलझकर कैसे हो गए। दोस्तों अगर हम इंसान भी वक्त रहते पानी को बर्बाद करना नहीं छोड़े तो हमारा हाल भी कुछ ऐसा ही होगा। अगर आप पानी के महत्व को समझते हैं तो वीडियो को लाइक करिए और अपना प्यारा सा नाम कमेंट में लिख दीजिए।